बाइक की डिलीवरी हो चुकी है 6R। जो हमने कल आके देखी थी ना भाई, आज चली भी गई। तो इन भाई सो गाइस ये चेक कर रहे हो 10R गाइस। यार ये ड्रीम है भाई, ये ड्रीम पूरा कर दो यार बस प्लीज। और भाई ये Monpreet Vlogs. सो है गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल गाइस। तो अपने 900 के साथ दोबारा आ चुके हैं गाइस। तो इसमें लग चुका है भाई 80 का एग्जॉस्ट भाई, बहुत लाउड है भाई। रिएक्शन भाई बहुत तगड़े आ रहे हैं इसके 80 के ना। अब पीवी भाई आज गाइस हम जा रहे हैं जावा शोरूम, क्योंकि भाई वहाँ पर है इवेंट छोटा सा। अभी अंकल जी रुक जाओ, हमको मत ठो देना। तो गाइस उधर है थोड़ा सा इवेंट, तो हम जा रहे हैं अभी इवेंट वाली जगह पे जावा का। तो PB10 राइडर भाई पहुंच चुके हैं अपने। ओए होए शी भाई, यहाँ पे लगाऊं? उधर भाई, उधर जा भाई। नहीं नहीं तो भाई इतना लेट यार। ओ सर, हाँ भाई सर, नहीं मैं कहीं नहीं पर था। लड़कियों को मिलने गया था। ओ सर नहीं भाई, लड़कियों को नहीं मिलता भाई, लड़कियों से डेटिंग कर रहा है आजकल ये। हाँ ये डेटिंग करता है भाई, ये बंदा हमें बता रहा है यार। ये भाई चल पहुंच चुके हैं जावा के शोरूम। तो गाइस फाइनली तो भाई मनप्रीत भाई ने अच्छी का एग्जॉस्ट लगवा लिया अपनी बाइक में। भाई इतना लाउड है ना, अभी तो वहां से गया ना भाई, क्या मैं भागते भागते बाहर आ गई भाई, मनप्रीत आ गया। तो भाई तू आई नहीं ना वापस। क्रेजी भाई, क्रेजी साउंड आ रही है। ऐसा ही है। अभी जाते हैं भाई, साउंड सुनाएंगे आपको, क्योंकि अभी शोरूम के बाहर खड़े हैं यहाँ पे। जरा चलते हैं अंदर, ठीक है? तभी बोलेंगे क्या भाई है क्या यहाँ पर आज? जावा के शोरूम में तुम ग्रीन हाउस का जलवा दिखा के बताओ। ये लेके के अंदर है क्या वैसे? तो भाई न्यू बाइक्स आई हैं, फिलहाल तो सैंडविच दे रहे हैं खाने को। हो सैंडविच खा रहा है गाइस ये बंदा। रुक जा भाई, चलते हैं। पहले तो थैंक यू सारे दा आने साडी ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਗੈਸਟ ਨੇ ਡਿਊਟੀ ਮੇਅਰ ਅੱਜ ਜੋਨੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਕਾਨਫਰੰਸ ਆने वाले। थैंक यू साढ़े वाले हम गिफ्ट पे पड़े नगद पास।
और गगन भाई क्या हाल चाल, ठीक हो? तो भाई ये देख रहे कौन सी बाइक आ रखी है, Z900 भाई। एक और भाई Z900 आ रखी है ना, ना रहने बंदे मारने इन्होंने भाई। इसकी आवाज़ सुनाओ ना एक बार यार एरो की, इसकी आवाज़ सुनाओ ना एरो की एक बार। ओ भाई कौन फट गए यार। 6R कहाँ गई भाई? इस बाइक की डिलीवरी हो चुकी है 6R, जो हमने कल आके देखी थी ना भाई, आज चली भी गई। तो इन भाइयों ने लिया भाई अपनी 6R। भाई क्या लग रही है ना, ये कलर देख रहे हो यार, 2025 मॉडल है गाइस 6R। ये इसकी डिलीवरी हो चुकी है, पर अपना 20 खड़ा है गाइस। वो कल भी तो दिखाया था, पर डिलीवरी होगी ना भाई, आज जा रही है यार, ये जा रही है आज। कल देखी थी, आज जा रही है। गगन भाई आप वो दिखाएंगे सड़क के, एरो लग रखा है भाई स्टेशन 900 में ना, फुल सिस्टम एरो आपको दिखाता हूँ एक बार इसका ना। ये भाई फुल सिस्टम है भाई। गगन भाई स्टार्ट कर रहे हैं 900 को, एरो लगा इसमें। ओए होए भाई है, बातचीत है ये भाई। ये ले इसको स्टार्ट करियो। ओए पीछे ले, पीछे ले, पीछे ले यहाँ पर। ओहो चेक कर रहे हो भाई 900 का पावर। इसकी आरपीएम ज़्यादा है ना, उसका आरपीएम कम है ना भाई। सच में लाउड है यार। लाउड भाई वो लग रही थी पीछे से, सही है ना लाउड। ऐसी यार वो फर्क है भाई। हाँ भाई ये भी लगवा लेंगे तो सही है यार, सही है, गर्म भी नहीं होगा अभी तक। सो गाइस ये चेक कर रहे हो 10R गाइस। यार ये ड्रीम है भाई, ये ड्रीम पूरा कर दो यार बस प्लीज़। और भाई ये ड्रीम ना भाई देखते हो ना, जो सामने देखते हो ना इसको भाई, ये क्या प्यारी लगती है ना यार, मॉन्स्टर यार। जो चलते हैं ठीक है ना, मिलते हैं थोड़े के बाद में 900 पे, ठीक है ना। सो गाइस 900, एक ये रही और एक ये रही, क्या प्यारी लग रही है ना गाइस। ये भी प्यारी है, ये भी प्यारी है भाई। इसमें लग रखा है SC, उसमें लग रखा है एरो। भाई एरो वर्सेस ये, ओए होए होए यार, एकदम मैच है गाइस एकदम। शूट कर करता कर ऐसा ही है भाई, पटाखों किंग बन गया अभी। हैं भाई खुलेगा तो लाउड होगा ही। तो गाइस ये ब्लॉग अपन कर रहे हैं यहीं पर एंड। इस ब्लॉग में कुछ भी अच्छा लगा होगा ना भाई, प्लीज़ वीडियो ज़्यादा लाइक सब्सक्राइब शेयर करना और कमेंट करना मत भूलना भाई। और भाई मिलते हैं ऐसी हो वीडियो में गाइस, तब तक चलते हैं, बाय बाय।